देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल मलिक व्लॉग और मैं हूं आपका दोस्त मलिक आसिफ। जी दोस्तों, थंबनेल से आपको पता चल जाएगा कि आज की वीडियो में क्या होने वाला है। दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ और सिर्फ कराची वालों के लिए है, क्योंकि कराची में जो सैलाब आया है, तूफान आया है, उसके ऊपर हमने वीडियो बनाई है। दोस्तों, ये सैलाब, ये बारिश, ये तूफान पहले खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आया, दूसरे मुल्क का जो इलाके हैं उसके अंदर आया, फिर ये रुख करता हुआ कराची में भी आ पहुंचा। कराची में तकरीबन 12 घंटे की बारिश रही। वो बारिश 12 घंटे जो थम न सकी, मुसलसल चलती रही। लेकिन जो तूफानी बारिश आई ना, वो तकरीबन करेक्ट टाइम 11 से लेकर 5 बजे तक मूसलाधार बारिश हुई, तूफानी बारिश हुई, जिसके अंदर आपका भाई फंस गया था, आपका भाई भी मौजूद था। इस सारे मंजर को मैंने अपनी आंखों से देखा और इसको लाइव कवरेज किया और इसको अपने मोबाइल कैमरे के अंदर सेव किया। दोस्तों, जब बारिश शुरू हुई ना, हर कोई अपनी लाइफ के अंदर मसरूफ था। कोई ऑफिस में था, बच्चे स्कूल में थे, लोग अपने कारोबार में लगे हुए थे। किसी को कोई पता नहीं था कि इतनी आफत आनी है। जो ही 11 का टाइम हुआ तो ये आफत टूट पड़ी। फुल बारिश, तूफान जिस तरह कहते हैं ना, इस तरह की बारिश हुई। अगर ये कहा जाए कि 10 मीटर के फासले पर भी कुछ नजर नहीं आ रहा था। जहां पे मैं खड़ा था अपने घर के अंदर, हमारे सामने रोड के उस तरफ एक बैंक है, तो मैंने उसको कवरेज करने की कोशिश की वीडियो के अंदर। वो भी मैं दिखाऊंगा, धुंधली धुंधली सी नजर आ रही है, मतलब कि सही नजर नहीं आती, इतनी ही बारिश थी। और जहां हम रहते हैं, जहां हमारा घर है, एक तरफ पहाड़ है तो दूसरी तरफ एक कॉलोनी है। खबरों के अंदर भी देखा जा सकता है, सोशल मीडिया के ऊपर भी देखा जा सकता है, फेसबुक के ऊपर बहुत सी वीडियो पड़ी हुई है, टिकटॉक के ऊपर मैंने देखी है, और मैंने कुछ अपनी बनाई है, कुछ सोशल मीडिया यूज किया है। तो एक कंटेंट क्रिएट करके मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं। दोस्तों, बहुत सा नुकसान हुआ इसके अंदर। एक तो जानी नुकसान भी बता रहे हैं, अल्लाह पाक हर किसी को महफूज करे, लेकिन माली नुकसान का बहुत नुकसान हुआ है। गाड़ियों का नुकसान हुआ है, गाड़ियां खराब हुई हैं, किसी की गाड़ी का इंजन खत्म हो गया है, किसी के रेडिएटर खत्म हो गया, बहुत से मसले हुए गाड़ियों के साथ। बहुत से लोग इसमें फंसे रहे, लोगों को शाम का खाना नसीब नहीं हुआ, लोग टाइम के ऊपर घर नहीं पहुंच सके, बच्चे घर नहीं पहुंच सके, क्योंकि जब ये तूफान टूट पड़ा तो हर कोई अपनी जान बचाने में लगा हुआ था। तो बस अल्लाह पाक का एक आजमाइश का वक्त था कराची वालों के ऊपर, ये गुजर गया है। दुआ है कि आइंदा आने वाला वक्त भी हमें सब्र के साथ आजमाइश बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमाए। तो दूसरी बात यह है कि हुकूमत सिंध, मैं जहां रहता था ना, यहाँ पे सेवरेज निकासी का सिस्टम अच्छा है। मैक्सिमम 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर पानी खत्म हो गया, उसके बाद जिंदगी रवां दवा हो गई। जिंदगी सबसे ज्यादा जहां पे इफेक्ट हुआ आया है ना, वो शार फैसल है, मलीर कैंट वाले रोड है, कैदाबाद है, चुरंगी है, कुरंगी है, और शहर के जो आसपास के इलाके थे ना, शहर जो भी था ना, उसमें बहुत ज्यादा तकलीफ आई, क्योंकि वहां पे रोड थे, फ्लाईओवर थे, अंडरपास थे। तो वहां पे जब पानी खड़ा हो गया ना, तो बहुत सारा नुकसान हुआ। नाले इतनी नहीं थे कि पानी का बहुत ज्यादा था, नाले बहुत छोटे थे, जिसकी वजह से नाले अपनी जितना उनकी कैपेसिटी थी वो तो काम कर रहे थे, लेकिन पानी ज्यादा था, पानी का बहुत ज्यादा था, जिसकी वजह से ओवरफ्लो हो गया। वो पानी शहर की तरफ आ गया, लोगों की बस्तियों के अंदर, लोगों के घरों में
मतलब के घर भी डूब गया उस पानी के अंदर। उसके बाद मैंने वीडियो एक देख रहा था, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी, उसके बाद मेयर कराची वहाब, तो बहुत सी मतलब कि सिंध की गवर्नमेंट भी हद्दुल वसी जितनी कोशिश है सकती थी अपनी कोशिश में लगे रहे पानी निकालने के लिए। तो बहुत सी वीडियोस हैं, मैं वो आपको दिखा देता हूँ। बाद भी बातें चलती रहेंगी। हम ये एक क्या कर सकते हैं, हम अपनी कोशिश, अपनी मदद आपके तहत जितना भी हो सकता था हमने किया है, रेस्क्यू किया है लोगों को। लेकिन कराची वालों की एक बात जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई, वो ये बात है कि जब ये तूफान टूट पड़ा तो उसके बाद कराची वालों ने अपने घरों के दरवाजे, अपने होटल के दरवाजे, अपने दफातर के दरवाजे खोल दिए, ताकि अगर कोई लोग, अगर कोई पीपल फंसे हुए हैं, चाहे वो मर्द है, चाहे वो औरत है, बुजुर्ग है, बच्चा है, कोई भी है, एनीवन, कोई भी फंसा हुआ है, तो वो दरवाजे खुले हुए हैं, वो आके उनके घर पे रिहाइश कर सकता है, उनके दफ्तर में जाकर रिहाइश कर सकता है। अभी मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था, कोई सोलर एनर्जी वाला दफ्तर था, वहां उन्होंने लोगों को पनाह दी है, उन लोगों को खाना मुहैया किया है, उन लोगों को चाय मुहैया की गई है। ये उनकी तारीफ अगर की जाए तो वो कम है। ये एप्रिसिएशन वाली बात है कि लोगों की हेल्प की गई। गवर्नमेंट ऑफ सिंध भी किसी से पीछे नहीं रही, वो भी अपनी हद तक इसी कोशिश करती रही लोगों को रेस्क्यू करने के लिए, लोगों को महफूज जगह पर पहुंचाने के लिए, और लोगों को जितना हो सकता था खुराक प्रोवाइड करने के लिए। तो इसी वीडियो के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करता हूं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह निगहबान।